रेलवे पटरी के ठीक बाजू में एक पुराना हरा भरा पेड़ खड़ा था। उस पेड़ पर रहता था एक बड़ा और समझदार कबूतर। हर दिन ट्रेन की तेज आवाज से पेड़ कांप जाता, लेकिन कबूतर उसे हौसला देता। एक दिन मजदूर आए पेड़ काटने के लिए। कबूतर जोर जोर से उड़ने लगा, यात्रियों के सामने चक्कर काटने लगा। ट्रेन रुकी, लोग बाहर आए और देखा पेड़ पर कितने पक्षी और घोंसले बसे हैं। सबकी आंखें खुल गईं। पेड़ बचा लिया गया। कबूतर ने साबित कर दिया, पेड़ बचेंगे तभी जीवन बचेगा।